part to another. So movement to another, maybe it is oxygen, maybe it is carbon dioxide, maybe it is food, anything which can be transferred from one part to another is known as transportation. Or substances, they just say hamare pet mein aapka khana tha and it is required in your brain. So who will transfer from your stomach to brain? Yes. Intestine se brain mein kaise jayega via? Blood. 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 So blood is a circulating substance. Clear everyone? So blood helps in circulation. Blood is red in color. It is a connective tissue. How many of you know this, that it is a connective tissue? No mind. Okay. Okay. Good. So almost everyone knows that it is a connective tissue. It is bright red in color and its components. Okay, Rohan, got it, bete. Okay, components. When we also learn. When we also learn about the two types of blood, white blood cell and red blood. हाँ, मुझे हाँ components of blood भी करने हैं. पहले आप लोग please समझ लो, क्योंकि समझ के फिर आप लिखते हो तो आपके लिए easy हो जाता है. You know the rule of the class now, everyone. So blood consists of, blood is red in color. It is a connective fluid, connective tissue. Blood contains plasma. प्लाज्मा में क्या होता है? वॉटर. और ब्लड वॉटर के साथ इसमें होते हैं डिजॉल्व प्रोटीन्स. प्रोटीन्स कैन बी एल्ब्यूमिन, ग्लोबुलिन, फाइब्रिनोजेन और एंटीबॉडीज. इट हैज आरबीसीज. प्लस प्लाज्मा में फ्लोट करते हैं आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज एंड प्लेटलेट्स. कई बार एनटीएससी में क्वेश्चन आता है व्हाट इज प्लाज्मा. तो प्लाज्मा इज सीरम प्लस फाइब्रिनोजेन. So what is plasma? Serum plus fibrinogen. And by plasma without fibrinogen will be? Batao. Plasma mein se agar ye minus kar doge to kya bacha hua rahega aapke paas? Serum. To agar koi serum ki definition poochta hai to serum. What is serum? Serum is? Yes, anyone? What is serum? Plasma, plasma. Plasma without fibrinogen. Plasma without fibrinogen. और फिर इसके साथ आते हैं ब्लड कॉर्पसल्स. क्या कह रहे बच्चे? डिफ्यूजेस भी कह सकते हैं. हाँ, डिफ्यूजेस नहीं बेटे, प्लाज्मा विदाउट. प्लाज्मा में से माइनस करोगे फाइब्रिनोजेन विल बी सीरम. फिर आते हैं ब्लड कॉर्पसल्स. ब्लड कॉर्पसल्स में आते हैं आरबीसीज. आरबीसीज दे आर रेड इन कलर और अनदर नेम फॉर आरबीसीज इज एरिथ्रोसाइट. पता है सभी को? माइनस कर दोगे ऑब्वियसली, इधर चला जाएगा माइनस होगा तो ये सीरम आ जाए. फाइब्रिनोजेन बच्चे ये प्लेटलेट्स होते हैं. प्लेटलेट्स दे हेल्प इन फॉर्मेशन ऑफ क्लॉट. दे आर द प्रोटीन्स. Generally, they are thread-like structures which help in formation of blood clot. Okay? Okay. So, RBCs are gaya. RBCs, another name is erythrocyte. They are red in color. Can anyone tell me what is the lifespan of RBCs? Okay, I'll tell you. Bachche, kitne din tak humara RBCs zinda rata hai? RBCs stays for only 120 days. Lifespan of RBCs is very short. It is only for 120 day. एक आपका 120 days बाद आपका एक blood RBCs का cell मर जाता है, दोबारा नया खून बनता है. इसीलिए अगर हम blood donate भी करते हैं तो हमारा जल्दी rejuvenate हो जाता है, because lifespan of RBCs is 120. And RBCs क्यों इतनी जल्दी मर जाते हैं? Because they do not have nucleus. WBCs, white blood cells or leukocyte. Leukocyte, they do not have red color because they do not have RBCs. इनके अंदर इसकी types होती हैं, granulocytes और agranulocytes. They help in providing protection against germs and infection. पता है सभी को? Next is platelet. Platelets help in blood clotting. मैम, ये ल्यूकोसाइट्स की क्या होती है लाइफ स्पैन?
leukocyte का वीक, वन वीक ओके मैम, जनरली फ्रॉम 7 to 10 days. तो प्लेटलेट्स जो हैं दे आर दे हेल्प इन फॉर्मेशन ऑफ ब्लड क्लॉट, दे हेल्प इन क्लोटिंग या कोएगुलेशन ऑफ ब्लड. अनदर नेम फॉर प्लेटलेट्स इज थ्रोम्बोसाइट्स. How many of you are clear with the structure, the parts of different parts of blood? Yes. Okay. So start with the writing part. Be quick. Plasma contain RBC, WBCs, and platelets. Yes. Yes. So please write down transportation heading. लिखो. So सबसे पहले heading लिखोगे blood. ब्लड के साथ डैश डाल के लिखो फ्लूइड कनेक्टेड टिश्यू. ट्राई टू बी क्विक सो दैट वी कैन कवर मैक्सिमम पार्ट टुडे. ब्लड इज फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू. एक्सक्यूज मी मैम, कैन यू रिपीट? यस ओके बच्चे, आई हैव जस्ट आस्क्ड यू टू राइट डाउन द हेडिंग ट्रांसपोर्टेशन, और उसके अंदर आपने लिखा है ट्रांसपोर्टेशन के बाद ब्लड. ब्लड इज अ फ्लूइड कनेक्टिव, हां ब्लड इज अ फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू. और ब्लड में ही आप लिख रहे हो पंपिंग ऑर्गन इज हार्ट. कौन पंप करता है ब्लड को? हार्ट. लिख लिया सभी ने? पंपिंग ऑर्गन हार्ट. प्लाज्मा ब्लड में लिखा आपने, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, पंपिंग ऑर्गन हार्ट. हेडिंग लिखो नेक्स्ट प्लाज्मा. इट कंसिस्ट ऑफ वॉटर. इट कंसिस्ट ऑफ वॉटर विद डिसॉल्व्ड प्रोटीन्स. Consists of water with dissolved proteins. Ma'am, dissolved or dissolves? Dissolved. It consists of water with dissolved proteins. Maybe RBC के आगे क्या लिखा हुआ है? RBCs के बाद WBCs. नीचे सबसे नीचे स्लाइड में एरिथ्रोसाइट. सबसे नीचे एरिथ्रोसाइट. आपने लिखा बेटे प्लाज्मा में इट कंसिस्ट ऑफ वाटर एंड डिसॉल्व्ड प्रोटीन्स. नेक्स्ट लाइन में लिखो इन प्लाज्मा फ्लोट्स आरबीसीज डब्ल्यूबीसीज एंड प्लेटलेट्स. In plasma floats RBCs, WBCs and platelets. बाकी वो equation लिख लो. Ma'am, your voice was cracking. Can you repeat? बच्चे मैंने आपको बोला plasma, plasma में लिखा आपने it consists of water. It consists of okay. It consists of water with dissolved proteins. और फिर आपने लिखा in plasma floats RBCs, WBCs and platelets. और फिर आपने ये equation लिखनी है. जो प्लाज्मा वाली है सीरम प्लस फाइब्रिनोजेन. इफ यू आर डन राइट डाउन नेक्स्ट हेडिंग ब्लड कॉर्पसेल्स. लिखा हुआ है ब्लड कॉर्पसेल्स. सबसे पहला लिखोगे आरबीसीज. आरबीसीज की फुल फॉर्म क्या होगी? Red blood cells. Red blood cells. But now you have to learn this as red blood corpuscles. CORPUSCLES. Red blood corpuscles. Ma'am, CORPUSCLES. CORPUS. Corpus cells. CLES.
CORPUS. PUSCLES. Okay, ma'am. Done, ma'am. Done. To write down the heading, RBCs, red blood corpuscles, erythrocyte. Erythrocyte. Ma'am, की... नहीं नहीं इसके बारे में लिखना बेटे आपने लिखो. दे आर बाय कंकेव. किसके बारे में लिखना है? RBCs, red blood corpuscles, erythrocyte के बारे में लिख लो. They are circular, biconcave with no nucleus. Your voice is cracked. Is it with everyone? Concave or concave? No, concave, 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 concave. Is it with everyone? My voice audible? Hai? No, ma'am. Ma'am, you are audible. Okay. It is biconcave. It is a biconcave disc with having no nucleus. WBCs mein likho. WBCs mein they are colorless, nucleated. They are colorless, nucleated. Or last, likhlo platelets. Platelets mein likho, they are rounded. Platelets ka dusra naam kya bataya tha maine? Screen pe dekho kya likha hua hai? Thrombocytes. Yes. Yes. Platelets ke bare mein likho, yes. Thrombocytes. They are rounded, colorless. Helps in clotting of blood. They are rounded. They are colorless. Rounded. And helps in clotting of blood. Ma'am, platelets, yes, is also a part of blood corpuscles. Platelets. Platelets, they are the part of? Yes. Blood. Yes. Teen parts. RBCs, WBCs and platelets. Write down the functions of blood. What is the function of main function of blood? To carry oxygen. Oxygen. Yes. Agar kisi ko bhi, yes. Ma'am, is the main function of RBC to only have hemoglobin? RBCs, yes. Main function is, yes. RBCs, they are red in color because they have hemoglobin. And I told you in the previous class or maybe somewhere during the topic, I think that I told you that it consists of iron plus protein, yes? Iron plus protein, yes. Yes. And when it comes in contact with the oxygen, it becomes red. Red. Otherwise, yes. It's blue. In the presence of CO2, it is blue. In the presence of oxygen, it is red. So that's all it does. Main function is RBCs to carry oxygen. Okay, ma'am. Next, likho transport of CO2. Ye bhi pata hai na, exchange hoti hai gases. The transport of CO2. Ek taraf aa gaya O2, ek taraf aa gaya CO2. ट्रांसपोर्ट ऑफ O2 जो है वो बाहर से लंग से आई थी, याद होगा हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था. ऑक्सीजन जो है वो है ना लंग से चली गई थी पूरे बॉडी पार्ट्स में. किसके फंक्शन चल रहा है? ब्लड के फंक्शन नहीं, ब्लड का टॉपिक चल रहा है ना, टॉपिक ही ब्लड का चल रहा है.
The transport of O2, CO2 in its exchange, CO2 जो है tissues से बाहर चली जाती है. Transport of nutrients. ये तो पता ही है आप लोगों को, खाना जो है वो ये ट्रांसफर करता है. मेंटेन पीएच. व्हाट इज पीएच? पीएच इज द हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन. ना ब्लड ज्यादा एसिडिक होना चाहिए, ना बेसिक, ना न्यूट्रल, स्लाइटली बेसिक होता है. व्हाट माय पॉइंट? ना ज्यादा एसिडिक होना चाहिए, ना ज्यादा बेसिक, ना न्यूट्रल. pH will discuss beta, it's in the second chapter. Acid bases also, so we'll discuss this pH. I'll tell you in detail. Okay, it helps in clotting of blood. ये तो आपने पढ़ लिया, platelets का या thrombocyte का function ही है, clotting of blood. And very interesting thing is, क्या clotting time is few minutes. अगर आपको छोटा cut लगता है तो maximum कुछ सेकेंड से 1 मिनट तक आपका ब्लड बंद हो जाएगा, अपने आप फ्लो होना बंद हो जाएगा. और अगर डीप कट, सॉरी टू से, अगर किसी के मेजर इंजरी होती है, कोई ऑर्गन कट गया है या ऐसे एक्सीडेंटल इंजरी हुई, तो मैक्सिमम टाइम इज 5 मिनट्स, नॉट मोर देन दैट. तो ये प्लेटलेट्स हमारे काफी काम करते हैं. दे हैव कैल्शियम आयन. कैल्शियम आयन इज प्रेजेंट इन द ब्लड विच हेल्प्स इन फॉर्मिंग क्लॉट्स. और अगर किसी के चोट लगी है अभी, अगर किसी के चोट रिसेंटली कभी लगी अभी, yes, ma'am. तो कभी आपने देखा उसके ऊपर, yes. जो स्क्रैप आता है, okay. किसकी अभी रिसेंटली है? ma'am, मेरे, मेरे लगी. Okay. मेरे लगी. Okay, अगर आप लोग क्लास में होते तो फिर आई वुड हैव आस्क्ड यू टू लुक फॉर दिस दीज लाइंस, जो स्क्रैप के ऊपर, जो वुंड के ऊपर हीलिंग आती है ना, जैसे ब्राउन कलर का जो स्क्रैप, yes. आता है. Yes, तो ऐसे ऐसे लगता है कि जाली सी बन गई है, as if some curtain. तो इसको बोला गया था फाइब्रिनोजेन. They help in, act as a binding protein which helps in preventing the blood flow. Otherwise कोई कट लगा, ऐसा नहीं होता किसी का हाथ, I'm sorry again, अगर किसी का हाथ कटता है, यंग फिंगर कटती है, तो ऐसा नहीं पूरी बॉडी का ब्लड ऊज आउट हो जाता है. So it is because we have this mechanism of clotting of blood. And sometimes there is, you must have heard of a disease which is known as, किसी ने सुनी है थ्रोम्बोसिस या yes, ma'am. कोई ऐसे डिजीज जिसमें देयर इज ब्लड क्लॉट नहीं होता. ब्लड क्लॉट नहीं होता और दैट इज हीमोफीलिया. वी विल स्टडी इन हायर क्लासेस. दैट लीड्स टू ब्लीड टू डेथ. दैट इज अ डिजीज इन विच पर्सन लीड्स टू डेथ. तो इसीलिए उनके छोटे से कट भी बहुत ध्यान देना पड़ता है. एंड दे नीड टू बी ऑन दिस थ्रोम्बोप्लास्टिन इंजेक्शन. तो जो बार बार अगर इंजेक्शन हर हफ्ते लगता है तो बहुत डिफिकल्ट लाइफ है ऐसे पेरेंट्स की, बच्चों की, इसके भी ये प्रॉब्लम होते हैं क्योंकि हर हफ्ते इंजेक्शन लगना है. और अगर नहीं लगा तो हल्का सा एक छोटा सा कट या एक स्पिन भी अगर लगी तो दैट विल ब्लीड, कॉज ब्लीडिंग, और ब्लीडिंग लीड्स टू डेथ. तो क्योंकि क्लॉटिंग फैक्टर्स नहीं है. ओके, राइट ऑन नेक्स्ट पॉइंट. दे रेगुलेट बॉडी टेम्परेचर ऑल्सो. जब ठंड होती है कहाँ लगती है ठंड ज्यादा? यस, बॉडी में कौन से ऐसे पार्ट्स में ठंड लगती है? मैम, इयर्स. इयर्स पे. वेरी गुड. हैंड्स पे और फीट पे. पैर ठंडे रहते हैं, पैर गर्म ही नहीं होते है ना. तो हाथ लिप्स और क्या? लिप्स पे. ओह माय गुडनेस. नहीं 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 नहीं, लिप्स पे तो ओके. हाँ ज्यादा ठंड हो बट लिप्स पे नहीं. आई हैव नेवर हर्ड ऑफ इट. लिप्स पे क्या ठंड लगती है? नहीं, आज तक तो कभी नहीं लगी मैम. हाँ नहीं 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 नहीं. ओके चलो कोई बात नहीं. जिनको ज्यादा ये फिर चाहत, आप बहुत पतले हो क्या? यस मैम. हाँ तो आपकी लिप्स पे लग सकती है. बहुत ज्यादा पतले हो तो फिर यस, पूरी बॉडी शिवर करेगी फिर. तो शी इज राइट. अगर आप थोड़े से हेल्दी हो तो आपको कम लगेगी ठंड, क्योंकि बॉडी जो है फैट होती है, दैट इज दैट एक्ट एज अ हीट एब्जॉर्बर. तो इट एक्ट एज अ कुशन और इट प्रिवेंट्स द हीट लॉस. लेकिन अगर पता हो तो आपको कानों में, नाक में, पैरों में बहुत ठंड लगती है बिकॉज ब्लड. और जब आपको ठंड ज्यादा लगती है यू ट्राई टू रब योर हैंड्स.
है ना, एंड कीप योर ईयर्स वार्म. कैसे उसको रब करते हो, फिर गरम गरम हाथ लगाते हो पैरों में, यू ट्राई टू वियर सॉक्स ऑल्सो, है ना. सो जहां भी ब्लड सर्कुलेशन आ जाएगी वहां पे ठंड कम लगेगी, बिकॉज ब्लड हेल्प्स इन मेंटेनिंग योर बॉडी टेम्परेचर. समझ आ गया सभी को? तो ब्लड हेल्प्स इन मेंटेनिंग बॉडी टेम्परेचर ऑल्सो. यस मैम. ओके. एक्सक्यूज मी मैम. यस मैम. हाउ आर इंटरनल ब्लड क्लॉट्स फॉर्म्ड? बच्चे वो ना इंजरीज हो जाती हैं, जैसे ब्लड बहुत तेजी से जा रहा हो ना, बीपी इज हाई, देन कॉजेस रप्चरिंग ऑफ ब्लड वेसल्स, तो फिर वो ब्लड क्लॉट्स बन जाते हैं बीच बीच में, नील पड़ जाते हैं जैसे ना. ओके. ओके. ब्रूस, हाँ इंटरनल ब्रूसेस बोलते हैं उनको. नाउ इट हेल्प्स इन, नेक्स्ट लिखो, प्रोटेक्शन ऑफ ब्लड, प्रोटेक्शन ऑफ बॉडी फ्रॉम डिजीजेस. तो इट प्रोवाइड्स प्रोटेक्शन फ्रॉम डिजीजेस. Both, ma'am, WBC and RBC. Yes, yes. Blood, bache, as a whole, we are doing functions of blood. Okay, can I start with next topic if you all are done? Yes, ma'am. What is the ma'am calcium? What is calcium? No, ma'am, in the blood, ma'am. Where the calcium used? कैल्शियम भी तो बहुत जगह यूज होता है. ब्लड कैल्शियम इज यूज इन क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, ब्लड कैल्शियम इज यूज इन मसल्स कंट्रैक्शन, इट हेल्प्स इन फॉर्मिंग बोन्स, टीथ, बहुत जगह यूज होता है कैल्शियम. मैम, हाउ मच टाइम इट टेक्स टू मेक कैल्शियम? नहीं बच्चे, वो तो डेली बन रहा है. व्हेन व्हाटएवर यू आर हैविंग, यू आर मेकिंग कैल्शियम विद इन योर बॉडी. इफ यू आर टेकिंग इन सफिशिएंट अमाउंट ऑफ कैल्शियम, तो आपकी बॉडी से एक्सट्रैक्ट नहीं होता, बोन से नहीं जाएगा. In case of pregnancy, pregnant females, they are given more calcium. When you are growing, when a child is growing, then that child requires more of calcium. So it depends on your diet, and it depends on your age also. When you are more into workout thing, then also you require calcium. So usme fir calcium. अच्छा, नाउ आई एम कमिंग टू वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, चैम्बर्स ऑफ हार्ट. आज हमने ये कंप्लीट करना है. प्लीज आप लोग सिर्फ मेरी बात सुनोगे. आई आस्क यू टू मेक दिस डायग्राम फ्रॉम योर एनसीईआरटी इनटू योर नोटबुक आल्सो. डायग्राम बहुत सुंदर बनाना है. अभी आई एम गिविंग यू इजी वे टू ड्रॉ दिस डायग्राम, बट आपने एनसीईआरटी वाला ही बनाना है. तो आपका हार्ट जो है दैट इज फोर चैम्बर्ड, अपर टू ऑरिकल्स एंड लोअर टू वेंट्रिकल्स. अपर टू ऑरिकल्स एंड लोअर टू वेंट्रिकल्स. अगर आप ये देखो, ये उल्टा होता है इसमें. दिस इज योर लेफ्ट साइड एंड दिस इज योर राइट साइड, अपोजिट होगा. ठीक है, दिस इज योर इज आल्सो नोन एज एट्रियम. यस, ऑरिकल्स और एट्रियम और वेंट्रिकल नीचे वाले हैं, ऊपर वाले दो ऑरिकल्स हैं, नीचे वाले दोनों वेंट्रिकल्स हैं. अब जो हमारे राइट साइड में है वो ओपनिंग्स होंगी तीन, फ्रॉम अपर बॉडी पार्ट, फ्रॉम लोअर बॉडी पार्ट, फ्रॉम द हार्ट इटसेल्फ. जो अपर बॉडी पार्ट है वो गंदा खून लेके आता है फ्रॉम सुपीरियर वेना कैवा. दिस ब्रिंग्स ब्लड फ्रॉम अपर बॉडी पार्ट. ये लोअर बॉडी पार्ट से लेके आता है इंफीरियर वेना कैवा. और ये जो ब्लड लेके आता है दिस इज फ्रॉम कोरोनरी आर्टरी. कोरोनरी आर्टरी और हार्ट. मैंने आपको सिर्फ अभी ये बताया कि हार्ट में तीन जगह से ब्लड एंटर करता है. ऊपर टॉप पे जो हमारे ब्लड में गंदा खून एंटर करता है फ्रॉम अपर बॉडी पार्ट, जैसे आपका सिर है, आपके हाथ है, वहां से ब्लड आएगा फ्रॉम सुपीरियर वेना कैवा. आपकी टांगों से जो गंदा खून आएगा वो इनफीरियर वेना कैवा. और जो हमारा हार्ट है वो खुद मसल्स का बना हुआ है, तो उसमें से आएगा. थ्री ओपनिंग्स आर देयर इन योर राइट ऑरिकल. राइट ऑरिकल मीन बाय बैड ब्लड. बैड ब्लड दैट मींस मोर ऑफ CO2.
ठीक है, फिर ऑरिकल से नीचे जा रहे हैं वेंट्रिकल्स, राइट साइड में याद रखना तीन ही ओपनिंग्स थी, ऊपर भी तीन ओपनिंग्स थी, 1, 2, 3, नीचे भी तीन ओपनिंग्स है. तो ये तीन जो है इनको नाम देते हैं वेल, विच इज ट्राइकेस्पिड वेल. न्यू आपके लिए टर्म्स हैं, सुनोगे तो अभी लर्न भी हो जाएंगे. ट्राइकेस्पिड वेल से ब्लड, गंदा खून जो है नीचे आ जाएगा. अब ये बिल्कुल इम्प्योर ब्लड है, दैट मीन्स इट हैज मोर ऑफ CO2. CO2 की प्यूरिफिकेशन कहाँ होती है? एनीवन? लंग्स. लंग्स में. यस, हु गिव मी दिस आंसर? हु वाज इट? हरिका. हरिका, वेरी गुड, वेरी गुड. तो लंग्स फॉर, इट मूव्स इनटू लंग्स फॉर प्यूरिफिकेशन. तो गंदा खून जो है अपने आप साफ हो जाएगा, हम रेस्पिरेशन में पड़ चुके हैं तो लंग्स में चला जाता है, और फिर ये खून जो है साफ होके एंटर करता है लेफ्ट साइड में फ्रॉम लंग्स वाया पल्मोनरी आर्टरी. तो लेफ्ट साइड में लेफ्ट ऑरिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल जाएगा थ्रू बाइकैस्पिड वेल. तो बाइकैस्पिड वेल जो है इसमें अब टू ओपनिंग्स आएंगी लेफ्ट साइड में. तो बाइकैस्पिड वेल से फिर ये जाता है एओर्टा में, एओर्टा से जाता है पूरे बॉडी पार्ट्स में. तो एक हार्ट आपका ऐसा ऑर्गन है जो आपका पंप करता है ब्लड टू ऑल दी बॉडी पार्ट्स. दोबारा बड़े ध्यान से सुनो, हार्ट इज अ पंपिंग ऑर्गन, इट इज लोकेटेड, आप लोग पढ़ चुके हो तो आप लोग बड़े ध्यान से सुनना. बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि हार्ट हमारा ना लेफ्ट साइड में ऊपर है शोल्डर्स के, बट फिर आपके लंग्स कहाँ है? क्योंकि मैंने आपको याद होगा तो बताया था लेफ्ट साइड का जो लंग है वो छोटा होता है बिकॉज इन ऑर्डर टू अकोमोडेट, बोलो, हार्ट. तो सबको याद है ये बात. तो हार्ट इज फोर चैम्बर, आपने देखा ये हार्ट हमारा फोर चैम्बर था, अपर टू ऑरिकल्स लोअर टू वेंट्रिकल्स. ये राइट साइड है आपकी, ये लेफ्ट साइड है. राइट में मैंने तीन ओपनिंग्स बनाई थी, सुपीरियर वेना कैवा, इंफीरियर वेना कैवा एंड कॉर्नरी आर्टरी. गंदा खून आता है यहाँ पे तीनों से, सुपीरियर वेना कैवा, इंफीरियर वेना कैवा, कॉर्नरी आर्टरी. फिर ये नीचे जाता है ट्राइकैस्पिड वेल से, फिर से तीन आ गई ट्राई. गंदा खून जाता है लंग्स में वाया पल्मोनरी आर्टरी, सॉरी लंग्स में जाता है वाया पल्मोनरी आर्टरी. और साफ खून जो है वो एंटर करता है लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में वो एंटर करेगा, और लेफ्ट साइड में एंटर किससे करता है? पल्मोनरी वेन. ये पल्मोनरी वेन है. अब साफ खून आपके लेफ्ट साइड में एंटर कर रहा है और नीचे जाता है बाइकैस्पिड वेल से, ये बना हुआ बाइकैस्पिड वेल से. कहाँ जाता है? नीचे वेंट्रिकल्स में, वेंट्रिकल से जाता है एओर्टा में. दिस इज योर एओर्टा. Aorta then pumps your blood into your complete body part. तो heart का अगर size देखोगे, that is the size of your left fist. अपनी मुट्ठी बंद करो, left side का हाथ. अगर हम class में होते तो I would have seen all of your hearts. देखते किसका बड़ा दिल है, कौन किसका कमजोर दिल है, बहुत रोता है, कौन ज्यादा दिल छोटे का है. Generally boys they have bigger fist, so they have bigger heart. So females, they are more emotional because they have small heart. To the size of your fist, if you close your fist, fist matlab mutthi banaoge, this is the exact size of your heart. Aur heart mein kitne students ko ye clear ho chuki hai iski labeling? Raise your hand. Be quick. Ma'am, thodi thodi ho gayi hai. Koi baat nahi. Koi baat nahi. Little. हार्ट मैंने बताया आप लोगों को कि हार्ट इज फोर चैम्बर, अपर टू ऑरिकल्स लोअर टू वेंट्रिकल्स. ये है राइट साइड, राइट साइड ब्लू बनाइए क्योंकि यहाँ गंदा खून होता है. लेफ्ट साइड जो है रेड बनाइए क्योंकि यहाँ साफ खून होता है. गंदा खून साफ खून पता चल रहा है सबको, एक में CO2 एक में O2. राइट में हमेशा तीन ओपनिंग्स होंगी तो तीन ओपनिंग्स हो गई यहाँ पे, तीनों से ब्लड आता है, सुपीरियर वेना कैवा, इंफीरियर वेना कैवा, कॉर्नरी आर्टरी. गंदा खून यहाँ भर चुका है, फिर नीचे जाता है ट्राइकैस्पिड वेल से, इसमें जाता है राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल से वो जाता है लंग्स में टू पल्मोनरी आर्टरी,
किस में जाता है? मैम पल्मरी, पल्मरी वर्ड इज फॉर लंग्स, पल्मरी यूज याद कर रख लेना कि पल्मरी वर्ड अगर मैंने यूज किया इट इज फॉर लंग्स, तो पल्मरी आर्टरी से जाता है लंग्स में फॉर प्यूरिफिकेशन. साफ खून एंटर करता है पल्मरी वेन से, किस में एंटर करता है? लेफ्ट साइड, लेफ्ट ऑरिकल. लेफ्ट ऑरिकल से साफ खून जाता है नीचे लेफ्ट वेंट्रिकल में बाइकेस्पिड वेल्व, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से वो जाता है एओर्टा में. एओर्टा सबसे बड़ी होती है. मैम अ लिटिल स्लोअर प्लीज. मैम कैन यू मेक अ फ्लोचार्ट टाइप्स ऑफ थिंग्स? वो अभी बनाना है, वो अभी रुको. ये अभी सिर्फ लेबलिंग आप लोगों को क्लियर हुई है. फ्लोचार्ट बच्चे वो डबल सर्कुलेशन के लिए आई थी. इफ यू वॉन्ट टू मेक दिस डायग्राम you can make this diagram, otherwise you have to make the diagram as it is given in your NCERT. to diagram ki sirf labeling is diagram se clear kar lo, kahan kahan kya kya hai. aapne dekha upper two auricles, lower two ventricles. auricles mein ye side jo hai, this is your right, this is your left. clear hai yahan tak? Yes, ma'am. राइट में तीन जगह से आपका ब्लड एंटर कर रहा है, सुपीरियर वेना कैवा, कोरोनरी आर्टरी, इंफीरियर वेना कैवा, एंड दिस इज योर इम्प्योर ब्लड. प्लीज म्यूट योरसेल्फ. बच्चे इम्प्योर ब्लड फिर राइट से राइट ऑरिकल से राइट वेंट्रिकल में जाता है ट्राइकेस्पिड वेल्व में, वेंट्रिकल में. अब वेंट्रिकल ने उसको साफ करना है, साफ करने के लिए वो भेज देती है लंग्स. लंग्स के लिए वर्ड मैंने आपको क्या बोला था? पल्मरी. पल्मरी पल्मरी आर्टरी लेके जाती है लंग्स को. लंग्स में वो साफ हो जाएगा खून. साफ खून एंटर करता है लेफ्ट में तो पल्मरी वेन. साफ खून जाता है नीचे तो बाइकेस्पिड वेल्व इनटू लेफ्ट वेंट्रिकल, देन एओर्टा, एंड देन लास्ट एओर्टा. एओर्टा से पूरे बॉडी पार्ट्स में pumping of blood. हाँ, yes. कितने कितने बच्चों को अब क्लियर हो चुका है? अब बताओ. आदिल, भवित, प्रज्योत, चाहत, रोहन, कमल. मैम लेबलिंग कम हो गई है अच्छे से, बट अभी पूरा करना है. हाँ, वो एनसीईआरटी से बच्चे आप ड्रॉ करोगे ना, तीन बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, दो तीन बार डायग्राम बनाओगे. फ्लो चार्ट की फॉर्म में देख लो, ये फिनोमिनन आएगा डबल सर्कुलेशन. सुनना है अभी आप, लिखने वाला पार्ट मैंने नेक्स्ट क्लास में करवाना है. जिसको समझ आ गया वो अपने आप लिख भी लो. डबल सर्कुलेशन में क्या था? हार्ट इज फोर चैम्बर, ऑरिकल्स, वेंट्रिकल्स, ऑरिकल्स, वेंट्रिकल्स. राइट साइड में एंटर करता है ब्लड में. ब्लड कहाँ से एंटर करता है? बॉडी से. बॉडी पार्ट्स कौन से थे? बॉडी पार्ट्स सुपीरियर वेना कैवा, इंफीरियर वेना कैवा एंड कोरोनरी आर्टरी. ब्रेन, हैंड्स, ब्रेन, फुट, लेग्स. तो है ना, बॉडी पार्ट्स से गंदा खून आ गया. अब वो लेफ्ट, अब इसके बाद ये जो ऑरिकल से जाता है नीचे वेंट्रिकल्स में. वेंट्रिकल से वो जाता है कहाँ बताओ? पल्मरी आर्टरी से लंग्स में. साफ खून कहाँ एंटर करता है? साफ खून पल्मरी वेन से लेफ्ट ऑरिकल. लेफ्ट ऑरिकल से कहाँ जाता है? एओर्टा. नहीं नहीं नहीं, पहले वेंट्रिकल में. वेंट्रिकल से जाता है वो एओर्टा में. एओर्टा, एओर्टा से बॉडी पार्ट्स. कितने बच्चों को क्लियर हो? हाँ, वो पंप करता है ब्लड. अब मुझे बताओ कितने बच्चों के क्लियर हो गए? मैम क्लियर. इट्स क्लियर. ओके, तो एज ब्लड पासेस ट्वाइस. ब्रीथ मैम. हां हां मैम, हाउ आर हार्ट बीट फास्ट? नहीं, वो अच्छा, इसका फंक्शन होता है टू गिव मोर ऑफ ऑक्सीजन, टू गिव मोर ऑक्सीजन टू बॉडी. तो इसलिए हार्ट जो है जल्दी ज्यादा पंप करता है. ओके, तो ज्यादा पंप इसलिए करता है बिकॉज इट हैज टू गिव मोर ऑक्सीजन. ओके,
डबल सर्कुलेशन में अगर मैं आपको बात करूं, ब्लड पासेस ट्वाइस थ्रू आउट हार्ट, तो एक बार जब वो गया था हार्ट से, सॉरी एक बार वो कहाँ गया था, देखो आप पूरा ध्यान देना अपने स्क्रीन पे, हार्ट है ये, हार्ट से गया तो बॉडी पार्ट, फिर हार्ट, दूसरा हार्ट, लंग्स, फिर हार्ट, पहला हार्ट बॉडी पार्ट्स हार्ट, दूसरा हार्ट लंग्स हार्ट, तो दो बार पास हुआ है, इसीलिए इसको बोलते हैं डबल सर्कुलेशन. मैम प्लीज रिपीट. मुझे ब्लड इसमें हमारा देखो बॉडी में दो बार पास हुआ है, जो ब्लड है दैट पासेस ट्वाइस थ्रू हार्ट. एक बार हार्ट से बॉडी पार्ट्स में, फिर हार्ट में, दूसरी बार हार्ट से लंग्स में, फिर लंग्स हार्ट में. तो एक बार पाथवे है हार्ट बॉडी पार्ट्स फिर हार्ट, इज इट? यस मैम. हाँ तो ये देख लो, आप देख सकते हो ये बना हुआ है हार्ट बॉडी पार्ट्स हार्ट, हार्ट से निकला बॉडी पार्ट से हार्ट में आ गया. दूसरा हार्ट हार्ट लंग्स लंग्स हार्ट हार्ट लंग्स हार्ट. दूसरा पैसेज आप देख सकते हो हार्ट लंग्स फिर हार्ट. और मैंने लंग्स के लिए कौन सी कौन सा वर्ड आपको बोला था लर्न करना? पल्मोनरी पल्मोनरी आर्टरी. नहीं आर्टरी नहीं, पल्मोनरी पल्मोनरी बोला था मैंने. हाँ पल्मोनरी जो है इसका मतलब जो लंग से सर्कुलेशन हो रही है, और सर्कुलेशन को क्या नाम दे दिया? पल्मोनरी सर्कुलेशन. जो बॉडी पार्ट से हो रही है उसको बोल दिया सिस्टमिक. तो व्हाट इज डबल सर्कुलेशन? पल्मोनरी सर्कुलेशन एंड सिस्टमिक सर्कुलेशन. और आपकी एनसीईआरटी में ये बना हुआ है डायग्राम. आपकी एनसीईआरटी में हार्ट का डायग्राम बना हुआ है. Please tell me the page number on which it is given. 106. Mom, are you speaking? बच्चे sorry. ये देखो इसमें हार्ट ही आ गया हार्ट में. अब मैंने आपको दो चीजें बताई थी, एक बार हार्ट से, दिस इज योर हार्ट, दिस डायग्राम इज गिवन, यू टोल्ड मी 116 पेज, इज इट? 106. तो एक तरफ हार्ट लंग्स और हार्ट है, दूसरी तरफ हार्ट बॉडी पार्ट्स या बॉडी ऑर्गन्स लिखा हुआ है. तो आपको ये बनाना है. इजी? कैन ऑल ऑफ यू मेक दिस डायग्राम? Yes, ma'am. हाँ, आपके NCRT में ये बना हुआ है. And if you see that in your NCRT, then the heart is very small in size. और इसमें यहाँ पे ऐसे बनाई हुई है, दिखने में मुश्किल लगती है, but if you practice, they are very easy. देख लो आप कैसे मैंने draw किया है. ये बनाना, तो ये आपका हार्ट आ गया, दिस इज योर लंग्स, और ये पल्मरी आर्टरी, ये पल्मरी वेन है. एरोहेड एरोहेड्स बनाने हैं ताकि पता चले किस तरफ सर्कुलेट हो रहा है. सेम बॉडी पार्ट्स से जो ट्रांसफर हो रहा है, दिस इज योर बॉडी पार्ट. वेना केवा जो लेके आई थी वो एओर्टा थी, लेके आई वेना केवा. दिस इज गिवन इन योर एनसीईआरटी. सो यू हैव टू मेक बोथ द डायग्राम्स, एक तो हार्ट का डायग्राम प्लस आपको ये डायग्राम दोनों बनाने. क्लियर? एम आई क्लियर एवरीवन? यस. ओके तो प्लीज ट्राई टू मेक द डायग्राम्स बाय नेक्स्ट क्लास. ठीक है? यस मैम. ओके एनी डाउट टिल हियर? एनी डाउट? नो. No, ma'am. Okay. So
सो आपने ये डायग्राम बनाने हैं. अब आप लोग लिखोगे हेडिंग चैम्बर्स ऑफ हार्ट. प्लीज मेक दिस डायग्राम्स फ्रॉम योर एनसीईआरटी बाय नेक्स्ट क्लास. राइट डाउन द हेडिंग चैम्बर्स ऑफ हार्ट. सबसे पहला चैम्बर लिख रहे हो ऑरिकल्स. ऑरिकल्स नाम से पता चल रहा है ये प्लूरल है, सिंगुलर में आएगा एट्रिया, तो एक ही बात है एट्रिया या फिर ऑरिकल्स. The upper two chambers. The upper two chambers are called right and left atria. बच्चे हमने डायग्राम्स ड्रॉ करने हैं. I'll check your diagrams by next class. And if you have any doubt or you'll not be able to make that diagram, just let me know. The upper two chambers are called right and left atria. Next, echo heading ventricles. अब समझ आ रहा है ना जो लिख रहे हो? Yes. The lower two chambers are called as right and left ventricles. The lower two chambers are called as right and left ventricle. नेक्स्ट हेडिंग लिखोगे वाल्व्स. वाल्व्स ऑफ हार्ट. दो वाल्व्स बताई थी मैंने, कोई बताएगा? ट्रांसक्यूपिड वाल्व. हाँ ठीक है. इट इज बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वाल्व. ये लिखी हुई बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड. लिखो वाल्व्स के लिए. वाल्व्स ऑफ हार्ट. एक वाल्व है एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व. एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व दीज इंक्लूड्स बाइकस्पिड. ब्रैकेट में लिख लेना लेफ्ट साइड. These include bicuspid and tricuspid valve. These include bicuspid and tricuspid valve. एक और valve होती है जिसका नाम लिखो semilunar valve. अब सेमी ल्यूनर वाल्व के बारे में अगर आप बात करते हो तो दे आर प्रेजेंट एट द ओपनिंग ऑफ दिस एओर्टा एंड पल्मोनरी आर्टरी. इधर इधर और इधर. जी बच्चे मैंने अभी बताया पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा. अभी मैं बना के दिखाती हूँ आपको डायग्राम. ये पल्मोनरी आर्टरी है, ये एओर्टा है. इनकी ओपनिंग पे ये ऐसे फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर्स हैं तीन. एक ये है, एक ये है, एक ये. सेमी ल्यूनर वाल्व्स दे प्रिवेंट बैक फ्लो ऑफ ब्लड. दोबारा वापस नहीं आने आता ब्लड, वापस नहीं आता. दे प्रिवेंट बैक फ्लो ऑफ ब्लड.
semilunar valves. देखो, they are present at the opening of aorta and pulmonary artery. They are present at the opening of aorta and pulmonary artery. They are present at the opening of aorta and pulmonary artery. Done, everyone? Yes, ma'am. How many of you are clear till this topic? Please raise your hand. If you have any doubt, just let me know. Adil, Ankit, Parjot, Chahat, Harika, Bhavit, Yash, Rohan, Janvi, Sia, Kaya, Soumya. Okay. Kamal, Shreya, very good. Kamal, bete, aap reh gaye sirf. Kamal and Yash. Yash and Kamal. Yash Dan. Okay, Kamal. Nahin clear hai, Kamal? Main ek baar aur repeat kar dega. Okay. Ye kaun sa part bete? Bolo. Full? Ma'am, yehi ma'am. Pehli of a head wala ma'am, yeh niche. Acha, ye valves wala. Okay. हाँ बेटे, देखो मैंने ये डायग्राम बनाया था ना हार्ट का, तो मैंने बताया था यहाँ पे ना ये वेल्व्स है, ये ऊपर से नीचे जब ब्लड आ रहा है तो यहाँ पे वेल्व है, ऊपर से नीचे आ रहा ब्लड यहाँ पे वेल्व है. इनका नाम था बाइकैस्पिड और ट्राइकैस्पिड वेल्व. और फिर जब ब्लड जाता है एओर्टा में या पल्मोनरी आर्टरी में, यहाँ पे दोनों के आगे वेल्व्स है. तो वेल्व्स दो जगह आ गई. वेल्व्स एक तो आई बाइकैस्पिड और ट्राइकैस्पिड वेल्व, दूसरी आई सेमिल्यूनर वेल्व. सेमिल्यूनर वेल्व ये मैंने बताया एओर्टा और पल्मोनरी आर्टरी के ओपनिंग पे, ये बना के दिखाई. ट्राइकैस्पिड वेल्व हाँ, ये तीन ओपनिंग, तीन फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर है. जैसे फ्लैप होता है ना, मतलब वापस नहीं आ सकता ब्लड. ये पाइप है, पाइप की ओपनिंग पे दिस इज अ फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर. इट प्रिवेंट्स द बैक फ्लो ऑफ ब्लड. जैसे ही ब्लड वापस आने लगेगा तो ये फ्लैप बंद हो जाएगा, ढक्कन बंद हो जाएगा. ओके, क्लियर एवरीवन? Yes, ma'am. Okay. तो डबल सर्कुलेशन को किसी में किसी को डाउट हो, यस नेक्स्ट क्लास में आपने बेटे, आई विल चेक द डायग्राम्स. एनीवन? यस यस, स्पीक आउट इफ यू हैव एनी डाउट. शुड आई रिपीट? यस बच्चे, ओके ओके. मैम प्लीज जस्ट रिपीट द चेंबर्स ऑफ हार्ट व्हाट यू हैव मेक अस रिटन इन ऑर्सोस एंड आर्ट्रिया. आर्ट्रिया चैम्बर्स बेटे यही थे. ऑरिकल्स, दो ऑरिकल्स लिखवाए हैं, दो वेंट्रिकल्स लिखवाए हैं. तो क्या लिखवाए हैं मैम? वेंट्रिकल्स तो लेफ्ट एंड राइट वेंट्रिकल्स था मैम. ऑरिकल्स में क्या लिखवाया है? वही सेम, लेफ्ट एंड राइट ऑरिकल, टू चैम्बर्स. डाउन साइड कहाँ पे बेटे? वेंट्रिकल्स? यस मैम, वेंट्रिकल्स डाउन साइड. वेंट्रिकल्स मैंने लिखवाया आपको, राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल, टू चैम्बर्स. देयर आर टू चैम्बर्स, राइट एंड लेफ्ट वेंट्रिकल, दैट्स इट. डबल सर्कुलेशन में देखो, हार्ट में ब्लड गया था, हार्ट से, दिस इज योर हार्ट, ये आपका हार्ट है, चार चैम्बर्स हैं इसके अंदर. तो हार्ट से जाता है, गंदा खून जाता है लंग्स में ताकि साफ खून एंटर करे. साफ खून हार्ट से जाता है पूरी बॉडी में, और फिर बॉडी से गंदा खून वापस आता है. This is the function of heart. So, heart. Both of the valves are the pulmonary artery and the aorta. Both of them are semilunar. Yes, both of them have semilunar valves. Okay. So, ab heading likho aap log, double circulation in man. Pehle blood ki safai hogi, circulation hoga pulmonary, phir dusri baar hoga. I've written it the other way. बट आप लोग पहले ये फर्स्ट लिखोगे पल्मोनरी, दूसरा लिखोगे सिस्टमिक. तो पल्मोनरी सर्कुलेशन इन मैन, डबल सर्कुलेशन इन मैन,
पहले हेडिंग लिखोगे पल्मोनरी सर्कुलेशन, यस मैम, पल्मोनरी में लिखो, when blood from heart goes to lungs for purification, blood from heart goes to lungs for purification, when blood from heart goes to lungs for purification and then come back to heart via pulmonary vein. Pulmonary vein, ma'am. Yes, and blood from heart goes to lungs for purification and then comes back to heart via pulmonary vein. So heart, lungs, heart. बनाओ इसे. लिखो जो मैंने arrowhead बनाया है. Heart, lungs, heart. Heart, lungs, heart. दूसरा टाइप ऑफ सर्कुलेशन कौन सा होगा? सिस्टमिक. लिखा हुआ है ऊपर, हेडिंग लिखी हुई है स्क्रीन पे, सिस्टमिक सर्कुलेशन. मैम मैम दिस हैपेंस वन बाय वन और साइमल्टेनियसली? साइमल्टेनियस, साइमल्टेनियस. तो इसमें लिखो आप सिस्टमिक में लिखो, व्हेन ब्लड फ्रॉम हार्ट गोज टू बॉडी पार्ट, ब्लड फ्रॉम हार्ट गोज टू बॉडी पार्ट, ब्लड फ्रॉम हार्ट गोज टू बॉडी पार्ट एंड देन कम्स बैक टू हार्ट. Yes, ma'am. तो इसमें अब लिख लो, टॉप पे लिखा है हार्ट, बॉडी पार्ट, बॉडी पार्ट्स हार्ट. अब आपने होमवर्क लिखना है डायग्राम ऑफ डबल सर्कुलेशन एंड डायग्राम ऑफ हार्ट. नहीं आया समझ, डोंट वरी, आई विल मेक द डायग्राम वंस अगेन इन द नेक्स्ट क्लास, बट यू हैव टू ट्राई. ओके? Yes, ma'am. Okay. सिर्फ एक बच्चे ने yes बोला, बाकी yes ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, yes. Okay, now I am coming to next part, that is blood vessels. मैम दूसरा कौन सा डायग्राम था? डायग्राम बेटे वो एक तो हार्ट का, एक डबल सर्कुलेशन का. ओके मैम. है ना, ये एक तो ये बनाया था हार्ट का, दिस वन जो आपके एनसीईआरटी में बना है. Yes. और दूसरा दूसरा ये वाला डबल सर्कुलेशन. ओके. नाउ कमिंग टू ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स में एक होती है आर्टरीज, बताओ, और दूसरी कौन सी होती है? वेन्स. वेन्स. और थर्ड कौन सी होती है? ब्लड. नहीं, ब्लड वेसल्स तो हेडिंग है, आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज. आर्टरीज वो होती हैं जो साफ खून कैरी करती हैं, याद रखना, आर्टरीज दे कैरी प्योर ब्लड. प्योर ब्लड कौन सा ब्लड हुआ? विद ऑक्सीजन. यस, ऑक्सीजनेटेड.
यस ऑक्सीजनेटेड ब्लड वेन्स वो होती हैं जो गंदा खून लेके जाती है डीऑक्सीजनेटेड एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी या पल्मोनरी वेन अभी अभी आप लोगों ने देखा था पल्मोनरी आर्टरी गंदा खून लेके जा रही थी लंग्स की तरफ पल्मोनरी वेन जो है साफ खून लेके आ रही थी लंग्स की तरफ तो एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी एंड पल्मोनरी वेन ऑल आर्टरीज कैरी ऑक्सीजनेटेड एंड ऑल वेन्स कैरी डीऑक्सीजनेटेड और कैपिलरीज वो होती हैं जो ये वेन्स और आर्टरीज जब डिवाइड होती हैं सपोज दिस इज एन आर्टरी इट डिवाइड्स इनटू स्मॉल ब्रांचेस कॉल्ड एज कैपिलरीज साफ खून लेके आ रही है टिश्यूज में ब्लड चला जाएगा और बिल्कुल छोटी हो जाती है ये फिर गंदा खून लेके जाएगी दिस इज योर वेन तो आर्टरी और वेन के बीच वाले को बोलते हैं कैपिलरीज क्लियर एवरीवन तो आर्टरी वेन्स एक्सप्लेन कैपिलरीज कैपिलरीज दीज आर दी ब्रांचेस ऑफ आर्टरीज एंड वेन्स ओके जब आर्टरीज डिवाइड हुए देखो मैंने डायग्राम में क्या बनाया आर्टरी डिवाइड हुई स्मॉलर वेसल्स में जो टिश्यूज में जाएंगी ऑर्गन्स में जाएंगी दीज आर कॉल्ड एज कैपिलरीज ओके एंड कैपिलरीज दे फॉर्म वेन तो राइट डाउन अबाउट आर्टरीज नाउ प्लीज राइट डाउन आर्टरीज के बारे में लिखो दे आर थिक कॉमा इलास्टिक वॉल्ड व्हाट ब्लड टू कैपिलरीज हैव कैपिलरीज अभी लिखवा रही हूँ बेटे आई टेल यू एक्सचेंज ऑफ गैसेस एक्सचेंज ऑफ फूड कैन यू एक्सप्लेन आर्टरीज दे आर थिक थिक इलास्टिक इलास्टिक वॉल्ड इनकी वॉल जो है इलास्टिक होती है इलास्टिक समझते हो दे कैन बी स्ट्रेच्ड स्ट्रेच्ड दे आर थिक इलास्टिक वॉल्ड वेसल्स दैट कैरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड दे आर थिक इलास्टिक वॉल्ड वेसल्स that carry oxygenated blood from heart to different organs. Then from heart to different parts of blood, different organs of the body. Next heading, dekho veins. Veins में लिखो these are thin walled thin walled having walls VALVES Thin walled having walls, VALVES. Having thin walls. Walls that carry deoxygenated blood
that carry deoxygenated blood from different organs to heart. नेक्स्ट हेडिंग लिखो कैपिलरीज. पता है ना वेन्स गंदा खून लेके जाती है, लिखा हुआ है स्क्रीन पे आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड वेन्स डीऑक्सीजनेटेड. कैपिलरीज में लिखो आर्टरीज डिवाइड इनटू स्मॉलर वेसल्स arteries divided into smaller vessels on reaching organ or tissue लिख लिए बच्चे? Yes, ma'am. For exchange of oxygen, CO2 and nutrients. You can make this diagram also. Arteries in between their capillaries. For the exchange of oxygen, CO2, nutrients. Mam, exchange of oxygen, carbon dioxide and nutrients. तो I guess सभी को clear हो चुका है. जो आज हमने part किया है वो था heart, double circulation. Sorry, सबसे पहले किया था हमने blood, blood के components. फिर हमने पढ़ा heart, फिर double circulation, then blood vessels. How many of you are clear with all the topics? Please raise your hand and let me know. Okay, Rohan, very good. मैम कैपिलरीज समझ नहीं आ रही. ओके कैपिलरीज बता देते हैं, दोबारा बता देते हैं. ओके एनी अदर डाउट? नो मैम. ओके अच्छा देखो जैसे मैंने अभी बताया आपको कि ये आर्टरीज थी जिसमें हमारा प्योर ब्लड था. सॉरी साफ खून जा रहा है तो आर्टरीज ने अपने आप को ब्रांचेस में डिवाइड कर दिए क्योंकि ये ऑर्गन में चले गए, ये लिवर में आ गई या किसी भी ऑर्गन में आ गई तो ये इसमें ब्लड एक्सचेंज करना था. यहाँ से साफ खून जो आर्टरीज ऑब्वियसली ऑक्सीजन लेके जा रही थी, ऑक्सीजन आ गई और इसके बदले में इसने CO2 दे दिया. और फिर ये कैपिलरीज बन गई वेन जिसमें सारा CO2 आ गया, ऑक्सीजन दे लिया और CO2 दे दिया. तो कैपिलरीज दे आर द ब्रांचेस ऑफ आर्टरीज एंड वेन्स. ओके मैम. ठीक है अब क्लियर हो गए? यस मैम. सो वी विल डिस्कस द रेस्ट पार्ट इन द नेक्स्ट क्लास. इफ यू हैव एनी डाउट स्टे बैक, अदरवाइज यू कैन लीव द क्लास एंड स्टे सेफ, स्टे एट होम एवरीवन. ओके मैम. ओके बच्चे टेक केयर एवरीवन. बाय मैम. थैंक यू. बाय बाय.